मंडे से बुखार हुआ था। अच्छा, फ्राइडे को टेस्ट, उसमें पॉजिटिव आया, कोरोना उसमें पॉजिटिव आया। पॉजिटिव आया। सैटरडे को सिटी स्कैन हुआ जिसमें बोला गया हॉस्पिटलाइज करो। ओके, पर मैं आपके पास आई और मेरे को इतना रिलीफ हुआ है दैट आई एम स्लेप्ट आल्सो नाइसली। मेरे को लग ही नहीं रहा है कि मेरे को कुछ हुआ था। ओके। मैंने आपको सजेस्ट किया था कि कोरोना की ट्रीटमेंट के लिए आप थोड़ा थोड़ा चुटकी भर नमक चुटकी खाओ। भर नमक खाया 3 घंटे के बाद, एंड मैंने फैमिली को भी खिलाया है, सबको रिलीफ हो रहा है। आप लोग Thank रिलीफ है? you. नहीं, थैंक्स तो ठीक है, आपको सचमुच रिलीफ है। यस डॉक्टर, 100%। मैं अच्छा, 10 बार आपको बहुत याद कर चुकी हूँ। धन्यवाद, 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 बहुत बहुत धन्यवाद। अपना प्रोटेक्शन करते रहिएगा सब। Yes, दो doctor. Thank you. नमक God भी खाइए। bless you, doctor. थैंक यू वेरी मच। मैं आपके बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि मैं आपने इस आपके तरह का पास दिया। डॉक्टर, धन्यवाद। पर प्रोटेक्शन एंड मेडिसिन कंटिन्यू Yes, रहेंगे doctor. नमक Yes, के साथ 100% doctor. आपकी रिकवरी पीरियड अच्छा हो गया। आई एम हैप्पी फॉर दैट। Yes, doctor. हमारा 100%. मेन इंटेंशन यही दिखाने का है कि हमारे पेशेंट को बताने जा रहा हूँ कि ये पेशेंट को बोला गया था कि आपका हॉस्पिटलाइजेशन इज अ मस्ट, बट सर मैं ये लोगों को बताना जाना चाहता हूँ कि भाई कोरोना हम छोटे छोटे से अमाउंट ऑफ सॉल्ट से कोरोना के वायरस को कंट्रोल कर सकते हैं गले के अंदर ही। Yes. नाउ शी इज फीलिंग बेटर। तो मेरी सजेशन लोगों से यही है कि आप भी थोड़ा सा नमक अपने घर में से लेकर हर 3-4 घंटे बाद मुंह में रखिए, और जब जब बाहर जाते हो तो उस वक्त तो जरूर रख के मुंह में जाइए कि आपके सलाइवा साल्टी रहे, तो आप प्रोटेक्टेड रहेंगे। Thank you, धन्यवाद। doctor. ओके।